नमस्कार। खांसी एक बहुत ही कॉमन समस्या है जिसे हमारा बॉडी जो सांस की नली में कहीं भी इरिटेशन होता है तो जो कफ म्यूकस बनता है उसे निकालने की कोशिश करता है। इसके कई कारण होते हैं। सबसे कॉमन कारण जो होता है वो इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है, जो वायरल इन्फेक्शन है जिसमें फ्लू एक कॉमन कारण होता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकते हैं जिसमें नॉर्मल न्यूमोकोकस बैक्टीरिया जिससे निमोनिया होता है, परटूसिस, बॉर्डिटेला परटूसिस, या बहुत सारे ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जिसके चलते आपको लंग्स में इन्फेक्शन होती है और आपको खांसी हो सकता है। क्रॉनिक इन्फेक्शन जो बहुत लंबे समय तक चलने वाले इन्फेक्शन की बात करें तो इसमें ट्यूबरकुलोसिस बहुत कॉमन है। इन्फेक्शन के अलावा एलर्जी एलर्जी बहुत ही कॉमन समस्या है खांसी के होने का। अब बात करते हैं कि कैसे इसकी जांच की जाए। जांच इसकी बेहद आसान होता है। अगर खांसी आपको 2 हफ्ते या 1 हफ्ते से ज़्यादा है, अगर आपको लगता है कि कफ में बलगम बाहर आ रहा है, तो आप बलगम की जांच करा सकते हैं। बलगम की जांच हम लोग ग्राम स्टेन के लिए भी कराते हैं जिससे कॉमन बैक्टीरिया का पता चलता है, और टीबी के लिए स्पूटम फॉर एएफबी भेजते हैं, एसिड फास्ट बेसिली होती है उसका जांच के लिए भेजते हैं। ये बलगम की जांच हुई। अगर हम फंगल इन्फेक्शन की जांच करना चाहते हैं, स्प्यूटम फॉर क्यूओएच करते हैं। बलगम का कल्चर भी कर सकते हैं। अगर हम लोग टीबी सस्पेक्ट कर रहे हैं तो स्पुटम का रैपिड एएफबी कल्चर होता है। इसमें टीबी की स्पेशल जांच होती है क्योंकि इससे हमें टीबी का तो पता चलता ही है, साथ ही ये भी पता चल जाता है कि टीबी की दवाइयाँ काम करेंगी कि नहीं, क्योंकि आजकल हम लोग एमडीआर टीबी, रेसिस्टेंट टीबी भी काफ़ी ज़्यादा देखते हैं, तो उसमें ये काम करता है। फिर टीबी की एक और अच्छी जांच आई है जिसे हम लोग स्पूटम सीबी नैट या जीन एक्सपर्ट कहते हैं, जिसमें भी हमको टीबी का पता चलता है और साथ ही साथ हमें रिफैम्पिसिन रेसिस्टेंस का भी पता चल जाता है। तो ये हो गई बलगम की जांच। और दूसरा सबसे सिंपल जांच होता है वो है चेस्ट एक्सरे। चेस्ट एक्सरे से हमें पता चल सकता है कि फेफड़े में पानी भरा है कि नहीं भरा है, चेस्ट में कोई निमोनिया के पैच आए हैं कि नहीं आए हैं, कहीं कोई टीबी जैसे दाग तो नहीं दिख रहे हैं। इसके अलावा आप कार्डियक शैडोज, हार्ट के शैडोज भी देख लेते हो। ऐसा भी पता चल जाता है कि हड्डियों के आर्किटेक्चर में कहीं कोई दिक्कत है कि नहीं। इन सब चीज़ों को भी आप अच्छे से इस जांच से एक्सरे के हिसाब से देख सकते हो। तो हम लोगों ने बलगम की जांच करा लिया, चेस्ट एक्सरे करा लिया। इसके अलावा ब्लड की जो ज़रूरी जांचें होती हैं, जैसे आप कंप्लीट ब्लड काउंट में इन्फेक्शन के लिए टोटल ल्यूकोसाइट काउंट को देख सकते हो, न्यूट्रोफिल्स को देख सकते हो, ईसनोफिल्स को देख सकते हो। एलर्जिक इन्फेक्शन, एलर्जी में इन्फेक्शन में जिसमें कभी कभी फाइलेरिया की वजह से भी आपके लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है। फाइलेरिया एक तरह का पैरासाइट है जिसके चलते ईस्नोफीलिया काफ़ी बढ़ जाता है, और उसमें सूखी खांसी जो खासकर रात को ज़्यादा होता है, उसमें आप अगर ब्लड में देखोगे तो ईस्नोफीलिया, ईस्नोफिल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़े रहते हैं। इसका पता भी हमें इससे चलता है। और आप ईएसआर करा के देख सकते हैं, ईएसआर क्रॉनिक इन्फेक्शंस में काफ़ी बढ़ जाता है। ये सिंपल ब्लड की टेस्ट हैं, एक्सरे है और बलगम की जांच है जिससे हम लोग देखते हैं। इसके अलावा काफ़ी एडवांस जांच भी होती है, जैसे ब्रोंकोस्कोपी हो गई जिसमें हम लोग छाती के अंदर कैमरा वाले इंडोस्कोप लगा के देखते हैं और देखते हैं कि इसमें कोई दिक्कत है कि नहीं है। आप सीटी स्कैन और भी दूसरी जांच अवेलेबल है जो अलग अलग बीमारियों को देखने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। लेकिन सिंपल जांच है एक्सरे, ब्लड टेस्ट और बलगम की जांच। इससे ज़्यादातर बीमारियां हमें पता चल सकती हैं। अब बात करते हैं इसका इलाज को लेकर। तो ऐसे कफ के इलाज उसके कारणों के हिसाब से होते हैं। निमोनिया है, या फाइलेरिया की वजह से है, या ट्यूबरकुलोसिस की वजह से है, या एसिड रिफ्लक्स की वजह से है। जो भी इसके कारण होंगे उसके हिसाब से इसका इलाज होता है। लेकिन अगर जनरल समझा जाए तो अगर पेशेंट को सूखी खांसी है या बलगम वाली खांसी है, सूखी खांसी जो होती है उसमें हम लोग कफ सप्रेसेंट्स देते हैं। जो बलगम वाली खांसी होती है उसमें कफ एक्सपेक्टोरेंट देते हैं। कफ सप्रेसेंट्स जैसे डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन वाली जो सिरप होते हैं जिसमें डी एक्स लगा होता है या डी लगा होता है लास्ट में, वो कफ सिरप्स हम लोग सूखी खांसी के लिए देते हैं। और जिसमें बलगम आता है उसमें हम लोग ब्रोमहेक्सिन वाली सिरप्स देते हैं, जिसमें
टर्बोटलिन का कॉम्बिनेशन होता है या लीवोसाल्बुटामॉल का कॉम्बिनेशन होता है, वो दवाइयाँ हम लोग बलगम आने वाली खांसी के लिए देते हैं। इसके अलावा एंटी एलर्जिक दवाइयाँ जैसे कि सेट्रिजिन, लीवोसेट्रिजिन, डिस्लोरेटिडिन, फेक्सोफेनाडिन, ऐसी गोलियां भी साथ में दी जाती हैं अगर लगता है कि इसमें एलर्जी हो सकता है। अगर एसिडिटी है तो हम लोग एंटासिड देते हैं और साथ में डॉमपेरिडोन या लीवोसल्प्राइड की गोलियां देते हैं जो प्रोकाइनेटिक एजेंट्स होते हैं, और ऐसे इन चीज़ों का इलाज होता है। अगर आपको कोई सवाल है तो आप इसमें कमेंट कर सकते हैं, हम इसका जवाब देंगे। थैंक यू।